छोटे बच्चों में सर्दी जुकाम का जो प्रॉब्लम है वो बहुत ही आम है। उन्हें बहुत जल्दी सर्दी जुकाम लग जाता है। खासकर जो बच्चे 0 से 12 महीने तक के हैं, उन्हें बहुत जल्दी सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसके लिए हम लोग कुछ घरेलू नुस्खे जो हैं वो हमेशा अपनाते हैं। तो इसके लिए हमने लिया है 1 कटोरी के लगभग सरसों तेल, और इसमें मैं लहसुन डाली हूँ, जो कि 6 से 7 कली लहसुन है, और इसको मैं थोड़ी देर के लिए पकाऊंगी। और पकाने के बाद जब ये हल्का ब्राउन कलर हो जाएगा तो मैं इसमें मेथी और अजवाइन डालूंगी और उसको भी डाल के मैं पकाऊंगी। पकाने के बाद ये जो है वो थोड़ा ब्राउन हो जाएगा, और उसके बाद फिर इसे ठंडा करके मैं इसको एक बॉटल में भर के रख लूँगी। जब बच्चा आपका सो रहा होता है या फिर सोने का टाइम में होता है, उस टाइम में आप इसे उनके बैक पर, चेस्ट पर और पैर के तलवे पर लगाइए। तो इससे क्या होता है कि ये जो तेल है इसका जो तासीर है गर्म होता है, तो बच्चों में इसको, बच्चे को ये गर्म रखता है, और उसके साथ ही जो बच्चे का कफ है, म्यूकस है, वो पिघल कर पॉटी के थ्रू निकल जाता है। और इसे लगाते समय ये इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो इसको लगाने के बाद बच्चे को बाहर नहीं निकलने देना चाहिए, उन्हें हवा नहीं लगनी चाहिए। और बेटर होता है कि बच्चे को उस टाइम लगाएं कि वो जब सोने का टाइम होता है तो उस टाइम लगा दीजिए और बच्चे को ढककर सुला दीजिए। तो इससे क्या होता है कि जो सारा इसका जो गर्माहट है वो बॉडी में चला जाता है और कफ नहीं बनता है, और सर्दी जुकाम से राहत मिलता है, बच्चे को जो है रिलैक्स मिलता है। ये जो है तेल वो किसी भी एज के लोग लगा सकते हैं। ये तेल जो है उससे आप जॉइंट पेन पर भी लगा सकते हैं, उसमें भी बहुत राहत मिलता है इस तेल से, क्योंकि ये तेल गर्म होता है और सर्दियों में जॉइंट पेन की जो समस्या होती है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये जो है जॉइंट पेन वाले भी लगा सकते हैं। और देखिए ये मेरे तेल का जो कलर है वो लगभग, मतलब जो मुझे चाहिए था वैसा कलर आ गया है। ये पक गया है सारा और ये ब्राउन हो गया है। और जो ये मेथी और लहसुन और अजवाइन जो था, ये सारे चीज़ का जो फ्लेवर है वो सब आ गया है, और इसका जो फ्लेवर है वो आ गया है इसमें तेल में। और अब तेल को हम ठंडा कर लेंगे, और ठंडा करने के बाद फिर इसे एक जार में रख लेंगे। इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि ये जो तेल है वो छोटे बच्चे को लगाएं, और तब लगाएं जब वो सोने वाले होते हैं। अच्छे से उसको ढक दें। अब चाहे तो इसे सर पर भी लगा सकते हैं, लेकिन वो ढका रहना चाहिए। और ये बहुत इफेक्टिव तरीका है, हमारे नानी दादी के टाइम का तरीका है। वो भी ऐसे ही नुस्खे अपनाते थे और यही नुस्खा अपनाते थे, और ये भी नुस्खा जो है वो मेरी नानी दादी का ही है।